टॉप अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एनिमल्स एंड बर्ड। पशु पक्षियों के बारे में कुछ रोचक तथ्य। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है कि सर्दी आते ही रेनडियर नाम की जीव की आंखें नीली हो जाती हैं। फैक्ट नंबर 2, श्रिम्प नाम की जीव का हृदय उसके सर में स्थित रहता है। फैक्ट नंबर 3, क्या आपको पता है कि जो भी गेंडे का सींग होता है जो उसके नाक पर होता है वह सिर्फ बालों का बना होता है। फैक्ट नंबर 4, स्लोथ नाम के जीव को अपने भोजन के पचाने में 2 हफ्ते का समय लगता है। फैक्ट नंबर 5, मेढक के ईयर ड्रम होते हैं वो बाहर की तरफ होते हैं। फैक्ट नंबर 6, क्या आपको पता है कि सांप कभी भी नहीं सोते क्योंकि उनकी आंखें की पलकें ही नहीं होती। फैक्ट नंबर 7, क्रिकेट नाम के कीट के कान उनके पैरों पर ही होते हैं। फैक्ट नंबर 8, क्या आपको पता है कि चमगादड़ जब भी अपनी गुफा छोड़ती है वो बाईं ओर मुड़ती है।